तो हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप रियलमी फ़ोन के रियल साउंड टेक्नोलॉजी के बारे में जान सकते हैं। उस सेटिंग का क्या मतलब है, क्या उससे आपका आवाज़ बढ़ेगा, क्यों वह सेटिंग दिया, मैं आपको पूरा जानकारी बताऊँगा और ये भी बताऊँगा उसको कैसे करने से आप अपने रियलमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं और वह कहाँ पर पाया जाता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों उसे सेटिंग को ढूंढने के लिए आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है, साउंड एंड वाइब्रेशन में यह होता है सेटिंग। तो साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। देन आपको और नीचे आना है, यहाँ पे नीचे रियल साउंड टेक्नोलॉजी दिया होगा। अब आपको इस पर क्लिक करना है। यही सेटिंग है, यह रियलमी फ़ोन में होता है। यहाँ पर रियल साउंड टेक्नोलॉजी दिया है, तो इसे आपको ऑन कर लेना, रियल HD साउंड को। शायद आप ब्लूटूथ चाहे ईयरफोन लगाए होंगे तभी वर्क करेगा। और यहाँ पर 4 ऑप्शन दिया होता है, स्मार्ट, मूवी, गेम, म्यूजिक। यहाँ पर नॉर्मल आप स्मार्ट पर जब आप अपने फ़ोन में रियल HD साउंड को ऑन करेंगे तो यह नॉर्मल स्मार्ट पर रहता है। यहाँ पर रिकॉग्नाइज सिनेरियो एंड ऑटोमेटिकली अप्लाई द ऑप्टिमाइज साउंड इफेक्ट। यह भी आपके आवाज़ को काफ़ी बढ़ाता है। लेकिन यदि आप कोई मूवी देख रहे हैं, यदि आप उस मूवी की आवाज़ को क्लियर करना चाहते हैं तो आप मूवी कर सकते हैं। यदि आप गेम प्ले कर रहे हैं, गेम की आवाज़ को इम्प्रेसिव करना चाहते हैं तो यहाँ पर गेम पर कर सकते हैं। यदि आप म्यूजिक सुन रहे हैं तो उसकी आवाज़ को काफ़ी बढ़िया करना चाहते हैं तो आप म्यूजिक पर कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इक्वलाइजर भी आ गया। तो आप इन चारों में से जो भी उपयोग करना होगा कर सकते हैं। नहीं तो नॉर्मल आपको आवाज़ बढ़ाना है तो रियल HD साउंड को ऑन करके आप स्मार्ट पर कर देंगे, तब भी आपका रियलमी फ़ोन का आवाज़ बढ़ जाएगा, रियलमी साउंड प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आप प्रॉपर तरीके से रियलमी फ़ोन का आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं तो मैंने यह वीडियो बनाया, देख लीजिएगा। इसमें 3 से 4 सेटिंग बताए हैं। और फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो वह भी यह वीडियो देख लीजिएगा बगल में। आप रियलमी फ़ोन को फास्ट चार्ज भी कर सकते हैं, आवाज़ भी बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आपको रियल साउंड टेक्नोलॉजी सेटिंग का आपको समझ में आ गया होगा कि इसका क्या उपयोग है और इससे क्या फ़ायदा होता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।